तो है गाइस, वेलकम बैक योर जी के इलेक्ट्रिकल चैनल। तो आज फिर जो मैंने ट्रांजिस्टर की वायरिंग की जो फर्स्ट पार्ट डाला था उसका सेकंड पार्ट लेके आ गया हूँ। और मैं इसमें आपको कुछ भी चेक करके नहीं बताऊंगा, सिर्फ साउंड चुनाऊंगा और बताऊंगा कि इसमें क्या क्या प्रॉब्लम थी, ताकि सीधा आप उन चीज़ों को देखो और सॉर्ट आउट कर सको। तो सबसे पहले तो इसमें एक हमिंग आ रही थी, और इस चैनल पे मैं दिखाऊं, जो कि अगर सीधा करेंगे तो राइट हैंड पे पड़ेगा चैनल। इसे समझाने के लिए एक किट मैंने रख रखी है, जो कि ये है हमारे पास। तो फ़िलहाल ये किट इस तरीके से पड़ी है, और इसको मैं सीधा करूँगा तो ये वाला चैनल, जो मतलब इधर का चैनल है इस एम्पलीफायर का, उसमें लो साउंड आ रही थी और एक में साउंड आ रही थी, तो उसका बेस ट्रेबल सेक्शन काम नहीं कर रहा था। तो ऐसे में अब हम दो चीज़ें कर सकते थे। सबसे पहले तो किसी भी चीज़ की कोई भी अगर गड़बड़ तो सबसे पहले उसकी पावर सप्लाई चेक करनी चाहिए, नोट कर लो दिमाग में। क्योंकि बहुत से बंदे या बहुत से मिस्त्री करते क्या हैं, उन्हें अनुभव तो होता है लेकिन भूल जाते हैं, मे भी हो जाता है सबके साथ। तो सबसे पहले इसकी क्योंकि बेस ट्रेवल की जो सेक्शन है, कोई सा भी आप बेस ट्रेवल ले लो, वो भी 12 पे चलता है। तो सेम इसमें भी है, एम्पलीफायर पावर सेक्शन, एक चैनल लेफ्ट राइट का बेस ट्रेवल सेक्शन और एक तरफ का बेस ट्रेवल सेक्शन। तो सबसे पहले तो यहाँ पे एक कैपेसिटर लगा होता है, जो कि मैं दिखा दूँ, जो कि ये रहा। ये बेस ट्रेवल की पावर सेक्शन का कैपेसिटर, मेन कैपेसिटर दोनों पे लगा हुआ है। तो सबसे पहले तो इन कैपेसिटर्स की पावर चेक करो, क्या इनमें पावर आ रही है। तो जब मैंने चेक करी तो इसमें पावर नहीं आ रही थी। तो मतलब माइनस ग्राउंड तो आ रहा था, लेकिन प्लस 12 वोल्ट नहीं आ रहा था। तो उसके लिए यहाँ पे इसके नीचे एक जेनर डायोड लगा होता है, जो कि 12 वोल्ट से ज़्यादा नहीं जाने देता। मैं आपको दिखा दूँ जेनर डायोड कहाँ होता है। तो ये वाला हिस्सा दिख रहा होगा आपको, यहाँ पे जेनर डायोड लग रहा था, जो कि मैंने निकाल दिया। और यहाँ पे भी एक जेनर डायोड लग रहा था, वो मैंने निकाल दिए। एक जेनर डायोड मैंने यहाँ लगाया, क्योंकि इधर भी प्लस वोल्ट नहीं आ रहा था। तो हमारा क्योंकि जेनर डायोड फूक गया था, तो इसकी वजह से इधर प्लस वोल्ट नहीं आ रहा था। तो ये तो हो गया पावर सप्लाई आएगी। अब इसके सामने दिक्कत क्या आई मेरे को, कि इसका बेस ट्रेवल सेक्शन सही काम नहीं कर रहा, लो आवाज़ आ रही थी बहुत ज़्यादा और फटी। तो उसके लिए मैंने बहुत सारी चीज़ें करके देखी। इसके ट्रांजिस्टर ख़राब थे, ट्रांजिस्टर भी चेंज करे, ये भी चेंज करे, बट ये जब भी नहीं हुआ। उसकी क्या प्रॉब्लम रही, कंपोनेंट बहुत इसके पुराने हो चुके हैं। और इसका अगर मैं चेक करूं, क्योंकि टाइम नहीं था, मैंने सॉर्ट आउट कर दिया, बाईपास कर दिया एक तरीके से। अगर मैं सही करना चाहूँ तो ये भी सही हो जाएगा, क्योंकि मुझे को पता है, क्योंकि इसका कोई ना कोई कैपेसिटर वीक हो चुका है, ख़त्म हो चुका है, इस वजह से नहीं आ रही। ठीक है, तो आप या तो अगर आपके साथ ये सेम प्रॉब्लम है, तो आप अपने इस सेक्शन का सारे कैपेसिटर चेक कर लो, आपको कोई ना कोई वीक मिलेगा जिसकी वजह से ये हो रहा है। तो इस प्रॉब्लम को मैंने कैपेसिटर चेंज नहीं करा, टाइम नहीं है मेरे पास इतना, तो मैंने उसको सॉर्ट आउट कैसे करा, क्योंकि ये बेस ट्रेवल सेक्शन मेरा बिल्कुल ओके था। तो यहीं से मैंने, जो यहाँ से ऑडियो आउटपुट जा रही है हमारे एम्पलीफायर सेक्शन में, यहाँ से मैंने जंपर वायर लगाई और इधर मैंने क्लिक कर दी, इधर लगा दी। तो ये तो हमारा हो गया चालू। अब प्रॉब्लम क्या है, इसका बेस ट्रेवल ओके है, तो इस सेक्शन का एम्पलीफायर की लो साउंड आ रही है। तो जैसे कि आपको दिख रहा होगा कैपेसिटर, जो कि ये वाला कैपेसिटर है जो मैंने वहाँ लगाया है, इस सेक्शन का आपको दिख रहा होगा, मैंने यहाँ से कैपेसिटर निकाल दिया है। तो ये कैपेसिटर जो इसमें अंदर की तरफ लग रहा था, ये कैपेसिटर वीक हो गया था, चल नहीं रहा था, इसकी वजह से लो साउंड आ रही थी। तो आपको दिख रहा होगा, मैंने अंदर लगाने के बजाय सीधा यहीं लगा दिया, और हमिंग की आवाज़ आपको आ रही होगी। पहले बिल्कुल लो साउंड आ रही थी, तो वो भी मैं करके दिखाऊंगा। पहले मैं आपको एक NCS का गाना प्ले करके दिखाता हूँ, और फिर देखना इसकी साउंड कितनी तेज़ है। तो गाना हमारा चल रहा है। तो अभी आपने प्रेजेंट का गाना सुना, और ये हमारा इस तरफ का है, तो मैं इसको हटा देता हूँ ताकि आपको अच्छे से पता लगे। तो अभी फ़िलहाल ये वाला स्पीकर चल रहा है, जिसकी हमें लो साउंड आ रही थी। तो अभी मैं ये चला के दिखाता हूँ।
तो कुछ इस तरीके से चल रहा है। और ये आपको चेक कराने के लिए अगर मैं ये दिखाऊं हटा के, एक मिनट, तो अभी मैं दिखा दूं इस कैपेसिटर के वीक होने से कितनी लो साउंड आ रही थी। तो आपको दिख रहा होगा मैंने कैपेसिटर का एक लेग हटा दिया है और अब मैं एनसिस का गाना चलाता हूँ। तो ये देखो बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आ रही, बिल्कुल ख़त्म आवाज़ आ रही थी। तो इस कैपेसिटर के हटाने से अब मैं इसको टच करूँगा और साउंड देखना कितनी बढ़िया और तेज़ हो जाएगी। तो इस तरीके से आप, अगर आपके एम्पलीफायर में सेम प्रॉब्लम है तो इस तरीके से आप सॉर्ट आउट कर सकते हो। वरना जो मैंने स्टेप बताया, सबसे पहले आप कोई भी सेट हो, कोई भी एम्पलीफायर हो, कोई भी चीज़ हो, सबसे पहले आप इसकी पावर सप्लाई चेंज करो, पावर सप्लाई चेक करो और पहले उसको डिफाइन करो कि कौन सा पार्ट एम्पलीफायर है, कौन सा बेस ट्रेवल है या कौन सा पावर सेक्शन है। सबसे पहले वो डिफाइंड करो, फिर पावर सप्लाई दोनों की चेक करो, फिर उसके बाद ऑडियो कहाँ से इन हो रही है वो चेक करना चाहिए हमको, और फिर कहाँ से आउट हो रही है वो चेक करना चाहिए हमको। उसके बाद अगर आप स्टेप बाय स्टेप एम्पलीफायर को चेक करोगे तो आप किसी भी एम्पलीफायर को सही कर सकते हो। किसी मिस्त्री की या डिप्लोमा की आपको ज़रूरत नहीं है, यही कंपलसरी प्रोसेस होता है जिससे आप किसी भी एम्पलीफायर को, या मिस्त्री जो करते हैं वो करते हैं। तो ऐसी इन्फॉर्मेशन के लिए लाइक, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि आपके लिए ऐसी ऐसी वीडियो लाता रहूँ। तो इस एम्पलीफायर की मैंने ट्रांजिस्टर वायर लैग डिफाइंड कैसे करें वो भी मैंने आपको पार्ट 1 में बताया है, और इसमें नहीं बताऊंगा क्योंकि वो मैंने पार्ट 1 में बता रखा है। तो कुछ इस तरीके से, वैसे यहाँ पे 12 वोल्ट का जेनर डायोड लगेगा। अगर आपके पास क्योंकि यहाँ से 14 वोल्ट इनपुट आ रही है, अगर आपके पास जेनर डायोड नहीं हो तो आप यहाँ पे 1K का रेजिस्टेंस भी लगा सकते हैं, जिससे आपकी मतलब जो 14 वोल्ट है वो कम हो जाए, 12 वोल्ट से कम ही आए, ताकि आपका ये प्रॉपर चले। तो इस तरीके से आप लगा सकते हैं। कुछ इसके ट्रांजिस्टर भी ख़राब हो चुके थे जो कि मैंने यहाँ लगाए हैं, 2 ट्रांजिस्टर मैंने यहाँ लगाए हैं। तो कुछ इस तरीके से आप इसको चला सकते हैं। तो कैसी लगी वीडियो कमेंट में ज़रूर बताना, और इस तरीके से आप चला देना। और इसमें मैंने 4 ट्रांजिस्टर की जगह होती है, बट इसमें मैंने 8 के 8 ट्रांजिस्टर के कनेक्शन किए हैं। अगर आपको ये वाली कनेक्शन कैसे करना ये जानना चाहते हो तो कमेंट में मेरे को बताना, मैं ज़रूर बताऊँ। थैंक्स, और अंत में हमेशा की तरह थैंक्स फॉर वॉचिंग।